जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर। एक हफ्ता पहले एक बच्चा इंजेक्शन लेके मर गया, बिना वो डॉक्टर लिखते ना वो प्रिस्क्रिप्शन वो नहीं बता के कुछ मेडिकल शॉप में जाके लेके बिना डॉक्टर का सजेशन पे ले लिया था। क्या होता, डॉक्टर बोलता कितना लेना तुम्हारा, क्या बोलता डिसीज के लिए कितना लेना, ज़्यादा लेना कम लेना, उन्होंने बोलता। आपका आप खुद डॉक्टर बन के ले लिया तो क्या होता, नुकसान हो जाते, मर जाते। अभी पेपर में ज़्यादा लोग, कितने लोगों को मालूम है ऐसा हुआ बोल के, कितने लोगों को मालूम है, हाथ उठाओ मालूम वालों को। अरे इतना आदमी की नहीं मालूम, तुम्हारा नहीं मालूम, तुम्हारा भी नहीं मालूम। हाँ पेपर देखते ना, सोशल मीडिया हर आदमी इंस्टाग्राम में भी आया, हर चीज पे आया। आदमी खाली बैठे तो फोन पे देखता रहता, कुछ काम ही नहीं रहता। हाँ डे टाइम पे अभी कोई भी कुछ पैसा इंजेक्शन ले रहे कुछ रहा तो पुलिस वाला को बोलना, बोले तो बुला के उनका घर वाला को बुला के अच्छा समझा के उनको सुधारने के काउंसलिंग देते। वैसा छोड़ दिया तो क्या होता, अरे हमारा घर का बाजू वाला है ना, कुछ भी करनी है तो होने तो बोल के छोड़ दिया तो क्या होता, उन्होंने पैसा लेके अपना घर का बच्चे को आदत कर देते। जब मालूम पड़ता उन्होंने शुरू का टाइम पे उसको अच्छा काउंसलिंग दे दिया तो वो जब तक बंद कर देते अच्छा सुधर जाते। बीमारी एक आदमी की, अभी कोरोना का मालूम है ना, एक आदमी के लगे तो क्या हुआ, पूरा लोग इतना वैसे से गलत का चीज़ पे गया तो एक आदमी की उसको गलत आदत हुआ तो दूसरा उनका आसपास में कौन रहे तो उनको भी आदत हो जाता। वही हम क्या चाह रहे हैं, कोई वैसा रहे तो पुलिस वालों को बोलना, नहीं तो आपको डर रहे तो पुलिस का नंबर रहता ना, उसको बोल के आदमी का नाम बोल के उनका फ़ोन नंबर कुछ रहे तो बोल दिया तो आप लोगों का नाम कोई नहीं बोलता, आपका नाम किसी के नहीं बोलते। अब ज़्यादा लोग गांजा पी रहे है, अपना कुरान पे है वैसा निशा लेने वाला का नहीं है ना, थोड़ा वैसा ले लिया तो उसको भी समझा के उसको सुधारना ना। हाँ वैसा करे तो अपना सोसाइटी अच्छा रहता, नहीं तो पूरा खराब हुआ तो क्या था, अपना कभी वो बीमारी आ जाती। पैसा ले लिया तो छोटा उम्र में ले लिया तो क्या होता, उसका ज़िंदगी भी कुछ, उसका ज़िंदगी की वैल्यू नहीं है। हम क्या बोल रहे हैं, पैसा है तो पुलिस का बोलना, आपका घर में रहे तो भी, आपका आसपास में रहे तो भी, और कुछ आपका फ्रेंडशिप में ले रहे, आप कॉलेज पे ले रहे, आपका जॉब का पास ले रहे, कुछ आदमी वैसा सप्लाई कर रहे, वैसा कुछ इन्फॉर्मेशन रहे तो हमारा बोल दो, कुछ फोन पे बोल सकते, ठीक है। माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।